मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट, मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट। देन फर्स्ट ऑफ ऑल सी डेफिनेशन ऑफ मैट्रिक्स। डेफिनेशन ऑफ मैट्रिक्स, डेफिनेशन ऑफ मैट्रिक्स, अ मैट्रिक्स इज एन ऑर्डर ऑफ रेक्टेंगुलर अरेज ऑफ नंबर। मैट्रिक्स इज ऑर्डर ऑफ रेक्टेंगुलर अरे ऑफ नंबर। ओके, दिस इज द डेफिनेशन ऑफ मैट्रिक्स। देन रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैट्रिक्स। द मैट्रिक्स कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय मैट्रिक्स कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय इन स्क्वायर ब्रैकेट ए आई जे, अदरवाइज इन राउंड ब्रैकेट ए आई जे, अदरवाइज इन डबल स्लैश ए आई जे। ओके, मैट्रिक्स कैन बी रिप्रेजेंटेड एज इन स्क्वायर ब्रैकेट ए आई जे, अदरवाइज इन राउंड ब्रैकेट ए आई जे, अदरवाइज इन डबल स्लैश ए आई जे। देन आफ्टर I is row of matrix. I is a row of matrix and J is column of matrix. J is column of matrix. Okay, I is a row of matrix and J is a column of matrix. Then after C here, A is equals to in matrix Aij, and here m cross n, m is equals to number of row and n is equals to number of column. M is equals to number of row and n is equals to number of column. Here m cross n is order of matrix. F cross n is an order of matrix, means order of matrix depends on the row and column of matrix. Order of matrix depends on row and column of matrix. Then number of element in matrix, number of element in matrix is m into n, means m into n. For example, A is equals to 1, 2, 3, 4, 5, 6, minus 1, 0, 1. Then order is equals to 3 cross 3, means 3 row and 3 column. Therefore order is 3 cross 3. And number of elements is equals to 3 into 3,
means 9. Therefore, there are 9 elements in this matrix. There are 9 elements in this matrix. Similarly, second example, B is equals to 1, 2, 3, 4, then 5, 6. Then order. Order, see your order. Number of row is 3. And column is 2. Then order of matrix is 3 cross 2. Then after number of elements in matrix B is equals to 3 into 2 means there are 6 elements in matrix B. Okay, there are 6 elements in the matrix B. Example, if a matrix has 24 elements, then what are the possible order it can have? And similarly, second question, if a matrix has 18 elements, then what are the possible matrix it can have? Okay, see here, first example, if a matrix has 24 elements, then what are the possible order? See here, possible order. Here how many element? 24 element. So see, आपको चेक करना है यहाँ पे 24 कौन से टेबल में आ रहा है. तो 1 into 24, तो 24 हो सकता है. Then 2 into 12, then after 3 into 8, then after 4 into 6, then after 6 into 4, then 3 into 8, then 12 into 2, then 24 into 1. Therefore, number of possible order, कितने मिलेंगे हमें? ये सभी order हैं. Total number of possible order is 8. आपको ऐसे 8 possible order आपको मिलेंगे. अब second question में आपको पूछा है, if a matrix has 18 elements, then what are the possible matrices? Otherwise matrix, okay? So first of all find possible order, okay? A matrix has 18 elements, then possible order are, देखो कौन से टेबल में 18 आ रहा है, तो 1 into 18, then after 2 into 9, then after 3 into 6, then 6 into 3, then 9 into 2, then 18 into 1. Therefore there are six possible order. Then after आपको यहाँ पे एलिमेंट तो दे रखा है, हाउ मेनी एलिमेंट्स आर 18. देयर आर 18 एलिमेंट्स, ओके?
elements are 18 here. Therefore, 18 element is the number of arrangement. Number of arrangement of elements are 18. 18 factorial. 18 element है, तो जैसे कि 18 element को मैं ऐसे represent करूँ, जैसे कि हम यहाँ पे suppose करते हैं 3 cross 6 means 3 row and 6 column. जैसे A11, A12, A13, A14, A15, then A16. Similarly, A21, A22, A23, A24, A25, A26. Similarly, A31, A32, A33, A34, A35 and A36. तो यहाँ पे ये जो है A11, the number of arrangement of first element A11, तो मैं कितने यहाँ पे places में fill up कर सकता हूँ A11? There are number of 18 way. 1, 2, 3, 4, 5. A11 को यहाँ पे मैं रख सकता हूँ, otherwise यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे. Okay, तो यहाँ पे कितने number ऐसे हैं? यहाँ पे A11 को मैं set कर सकता हूँ, वैसे कितने places हैं? तो 18 places हैं. Suppose यहाँ पे मैंने fill up कर लिया. अब A12 को मैं set करना चाहूँ, तो इसको मैं fill up करना चाहूँ तो कितने places बचे हैं? आप गिन सकते हो, 17 places हैं. ओके, 18 में से 1 एलिमेंट तो फिक्स हो चुका है. देन आफ्टर हियर A12 उसको सेट करना है. इसको सेट करने के लिए हमारे पास 17 प्लेसेस है, यानी 18 इंटू 17. वैसे ही थर्ड एलिमेंट को सेट करना है तो 16 प्लेसेस है. वैसे ही करते जाओगे कहां तक? लास्ट एलिमेंट को आपको प्लेस करना है, तो सभी 17 प्लेसेस तो फिल अप हो चुके हैं. लास्ट एलिमेंट के लिए एक ही जगह खाली है. देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ लास्ट एलिमेंट, देयरफॉर दिस इज 1. तो 18 इनटू 17 इनटू 16 इनटू 1, इसको मैं क्या लिख सकता हूं? 18 फैक्टोरियल. अब देखो नंबर ऑफ पॉसिबल ऑर्डर्स, ऑर्डर कितने मिले हमें? 1 2 3 4 5 6. तो यहां पे आपको लिखना है, आपको लिखना है नंबर ऑफ मैट्रिक्स. नंबर ऑफ मैट्रिक्स कितने बन सकते हैं? तो 6 इनटू, देखो पॉसिबल ऑर्डर कितने थे, 6 इनटू नंबर ऑफ अरेंजमेंट ऑफ 18 एलिमेंट. ओके, नंबर ऑफ अरेंजमेंट ऑफ 18 एलिमेंट मींस 18 फैक्टोरियल आपका आंसर है, 6 इनटू 18 फैक्टोरियल. टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स, टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स. First is square matrix. So matrix having equal number of row and column, equal number of row and column, and it is called square matrix. अब इसको आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, इसकी डेफिनेशन आप ऐसे भी लिख सकते हो, फॉर एनी मैट्रिक्स, फॉर एनी मैट्रिक्स ए, ए इज इक्वल टू ए आई जे एम क्रॉस एम, वेयर एम इज इक्वल टू एन. यहाँ पे जो भी ऑर्डर है वो ऑर्डर क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए. ऑर्डर के एलिमेंट, सॉरी, नंबर ऑफ रो एंड नंबर ऑफ कॉलम बोथ आर इक्वल. देयरफॉर देन
Yeah, it is called square matrix. Square matrix. It is called square matrix. उसके बाद उसके एग्जाम्पल देख लेते. सपोज ए इज इक्वल टू आपको दिया हुआ है 1, 2, 3, 4. तो देर आर टू रोज एंड टू कॉलम. देन सॉर्ट ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 2×2. सिमिलरली मैट्रिक्स बी यहाँ पे 1, 0, -1, 2, 3, 5, -1, 2, 4. तो देर आर हियर 3 row and 3 column. Therefore, order of this matrix is 3×3. Means number of row is equal to number of column. Therefore, this is called square matrix. Then after second, rectangular matrix. जो rectangular matrix है उसमें 4 parts होते हैं. तो first जो part है this is called row matrix. First part है वो क्या है row matrix. उसकी definition है matrix having only one row. Then a matrix is called row matrix. A matrix having only one row, it is called row matrix. For example, A is equal to 1, 2, 3, 4, 5. Okay, A is equal to 1, 2, 3, 4, 5. The order of this matrix is number of row is 1 and number of column 1, 2, 3, 4, 5. Therefore order is 1×5. Okay, this is the example. Then second example likhte hain. A is equal to 10 in matrix 10. So there are only one row and one column. Here one row and one column. It is called row. यहाँ पे दूसरा एक element ले लेते हैं 10, 2. Here number of row is 1 and number of column is 2. Therefore order is matrix 1×2. Then after second one is column matrix. तो इसकी डेफिनेशन है मैट्रिक्स हैविंग ओनली वन कॉलम. मैट्रिक्स हैविंग ओनली वन कॉलम देन इट इज कॉल्ड कॉलम मैट्रिक्स. एक मैट्रिक्स है कि जिसमें एक ही कॉलम है उसको क्या बोलेगा कॉलम मैट्रिक्स. तो इसका एग्जांपल देते हैं. फर्स्ट एग्जांपल 1, 2, 3, 4, 5. तो हियर नंबर ऑफ रो देखो फर्स्ट रो सेकंड रो थर्ड रो फोर्थ फिफ्थ. नंबर ऑफ रो इज 5 एंड नंबर ऑफ कॉलम इज 1. ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स इज 5×1. देन आफ्टर सेकंड A, B, C. Yeah, number of row is 3. Column is 1. So this is called column matrix. Then, when horizontal matrix. ये क्या है? So for any matrix, For any matrix A, A is equal to Aij. तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल देता हूँ उसके बाद मैं डेफिनेशन बताता हूँ. सपोज के A is equal to आपके पास 1, 2, 3, -1, 2, 3.
तो देखो यहाँ पे रो कितनी है 2 और कॉलम देखो 3, ऑर्डर इज 2x3, यानी देखो ये हॉरिजॉन्टल जा रहा है. ओके तो दिस इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स. तो यहाँ पे रो जो है उससे कॉलम जो है कॉलम रो से बड़ा होगा. यहाँ पे नंबर ऑफ रो इज लेस देन नंबर ऑफ कॉलम, देयरफॉर आई इज लेस देन जे. तो इसकी डेफिनेशन बन गई, दिस इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स. इट इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स. देन आफ्टर उसके बाद यहां पे फिफ्थ वर्टिकल, सॉरी फोर्थ नंबर है वर्टिकल, वर्टिकल मैट्रिक्स. वर्टिकल मैट्रिक्स क्या है? तो सेम डेफिनेशन है, फॉर एनी मैट्रिक्स, फॉर एनी मैट्रिक्स ए, फॉर एनी मैट्रिक्स ए, ए इज इक्वल टू इन मैट्रिक्स ए आई जे, वेयर आई इज ग्रेटर देन जे, नंबर ऑफ रो इज ग्रेटर देन नंबर ऑफ कॉलम, देन इट इज कॉल्ड, इट इज कॉल्ड, it is called vertical matrix. इसका भी example ले लेते हैं, 1, 2, -1, 0, 3, 5. तो देखो इसमें row कितनी है 3 और column है 2, तो number of row is greater than number of column. This is called vertical matrix. तो इसका second type था. Third type. डायगोनल मैट्रिक्स, डायगोनल मैट्रिक्स. इसकी डेफिनेशन है, फॉर एनी मैट्रिक्स ए, ए इज इक्वल्स टू इन मैट्रिक्स ए आई जे, हियर आई इज इक्वल्स टू जे, I is equals to J. I is equals to J. Therefore, A I J is not equals to 0. A I J is not equals to 0. But I is not equals to J. Then, A I J is equals to 0. Okay, ये क्या आप बता रहा है? तो पहले इसको हम देख लेते हैं. तो here, मैं example ले लेता हूँ. For example, A is equals to मैट्रिक्स 2, 0, 0, 0, 3, 0, 0, 0, 4. देखो तो इसकी डेफिनेशन क्या है, जो मैट्रिक्स अ स्क्वायर मैट्रिक्स, कोई स्क्वायर मैट्रिक्स में जो डायगोनल एलिमेंट है उसके अलावा के सभी एलिमेंट क्या है, जीरो है. मीन्स इट्स नॉन डायगोनल एलिमेंट शुड बी जीरो. डायगोनल एलिमेंट है उसके अलावा नॉन डायगोनल एलिमेंट शुड बी जीरो, देयरफॉर इट इज कॉल्ड डायगोनल मैट्रिक्स. इसको आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, ए इज इक्वल्स टू डायगोनल ऑफ 2, 3, 4. इसको भी हम डायगोनल मैट्रिक्स लिख सकते हैं. देन फोर टाइप यूनिट मैट्रिक्स, अदरवाइज आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यूनिट मैट्रिक्स अदरवाइज आइडेंटिटी मैट्रिक्स. तो ये क्या है, यूनिट मैट्रिक्स और आइडेंटिटी मैट्रिक्स. तो फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, यहाँ पे भी स्क्वायर मैट्रिक्स ही होना चाहिए, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए इज इक्वल्स टू इन मैट्रिक्स ए आई जे, वेयर आई इज इक्वल्स टू जे, आई इज इक्वल्स टू जे, ए आई जे इज ऑलवेज 1 एंड आई इज नॉट इक्वल्स टू जे, देन ए आई जे इज इक्वल्स टू 0. देयरफॉर दिस इज कॉल्ड
identity, otherwise unit matrix. It can be denoted as capital I. Identity matrix is denoted as capital I. अब इसको मैं एग्जाम्पल के तरीके से हम लिखते हैं, जैसे कि I2, I2 means 2 cross 2, 2 row and 2 column, okay? 2 cross 2 matrix है, उसमें diagonal जो element है, diagonal element is always 1 and below the diagonal and upper the diagonal, all elements should be 0 and I3, I3 यानी 3 cross 3, 3 row and 3 column. इसमें 1 0 0 0 1 0 0 0 1 यानी डायगोनल एलिमेंट 1 है, बिलो द डायगोनल एंड अपर द डायगोनल ऑल एलिमेंट्स शुड बी 0. तो ये है एग्जांपल यूनिट मैट्रिक्स के. उसके बाद है फिफ्थ टाइप, जीरो मैट्रिक्स. जीरो मैट्रिक्स अदरवाइज आप लिख सकते हो नल मैट्रिक्स. नल मैट्रिक्स दोनों सेम है, जीरो मैट्रिक्स अदरवाइज नल मैट्रिक्स. तो इसमें डेफिनेशन है, फॉर एनी मैट्रिक्स, इसमें स्क्वायर मैट्रिक्स भी ले सकते हो अदरवाइज रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स भी ले सकते हो. फॉर एनी मैट्रिक्स ए, ए इज इक्वल टू ए आई जे, ए इज इक्वल टू ए आई जे, वेयर आई ए आई जे इज इक्वल टू जीरो, ए आई जे इज इक्वल टू जीरो, यानी आई और जे सभी एलिमेंट जो है, यानी आई और जे की कोई भी वैल्यू आप ले लो, सभी एलिमेंट के लिए ये मैट्रिक्स जो है जीरो है, सभी एलिमेंट जीरो है, तो इसको बोलते हैं जीरो मैट्रिक्स. अ मैट्रिक्स इज कॉल्ड नल मैट्रिक्स अदरवाइज जीरो मैट्रिक्स इफ a matrix having all elements should be zero. The okay, it is called zero matrix. Iska example bhi le lete hain, jaise ki O2 hai, it can be denoted as capital O. Okay, to O2 yani 2 cross 2, uske sabhi elements zero. Similarly O3 yani 3 cross 3, 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Ye to aapko pata hi hai. ओके, दिस इज अ नल मैट्रिक्स. देन आफ्टर फिफ्थ वन, सॉरी सिक्स, स्केलर मैट्रिक्स. स्केलर मैट्रिक्स तो ये क्या है, फॉर एनी डायगोनल मैट्रिक्स अदरवाइज एनी स्क्वायर मैट्रिक्स. For any square matrix A, A is equals to in matrix Aij, okay, where Aij is equals to K when I is equals to J and when I is not equals to J, therefore सभी element क्या है, zero है, therefore this is called scalar matrix. This is called scalar matrix. ओके, फॉर एग्जांपल लेते हैं, इसमें फर्स्ट मैट्रिक्स ए है, उसमें देखो जीरो रूट थ्री जीरो जीरो, जीरो रूट थ्री जीरो, जीरो जीरो रूट थ्री, तो इसमें डायगोनल एलिमेंट के सभी एलिमेंट है वो सेम होने चाहिए, तो इसको बोलते हैं स्केलर मैट्रिक्स. देन आफ्टर सेवन टाइप देखते, टाइप सेवन टाइप सेवन में है ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स. ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स तो आपको मैं एग्जांपल ही बता देता हूं. यहां पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 है, ओके. तो इसका ट्रांसपोज है, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज ए डैस. ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज ए डैस अदरवाइज ए ट्रांसपोज. तो इसमें कैसे हम करेंगे, तो जो रो है
उसको आपको कॉलम में लिखना है, अदरवाइज कॉलम है उसको रो में. ओके, रो कन्वर्टेड इनटू कॉलम, अदरवाइज कॉलम कन्वर्टेड इनटू रो. जैसे कि यहाँ पे 1, 2, 3 फर्स्ट रो है उसको फर्स्ट कॉलम में लिखा. सिमिलरली सेकंड रो में था 4, 5, 6 तो यहाँ पे सेकंड कॉलम में आ जाएगा 4, 5, 6. देन थर्ड रो में था 7, 8, 9 तो यहाँ पे थर्ड कॉलम में आ जाएगा 7, 8, 9. ये क्या है, ट्रांसपोज हुआ. उसके बाद है प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी ऑफ ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स. तो इसकी प्रॉपर्टी है, इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी है ए प्लस बी होल डैस, यानी ए डैस प्लस बी डैस. सिमिलरली नेगेटिव है तो उसके लिए भी ए डैस माइनस बी डैस. देन आफ्टर सेकेंड प्रॉपर्टी, डिटर्मिनेंट ऑफ ए और डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज, तो आपको क्या मिलेगा, दोनों सेम. देन आफ्टर थर्ड प्रॉपर्टी, ए ट्रांसपोज होल ट्रांसपोज, तो मैट्रिक्स से मिल जाएगा. देन आफ्टर फोर्थ प्रॉपर्टी, ए ट्रांसपोज होल इनवर्स, ए ट्रांसपोज होल इनवर्स इज इक्वल्स टू ए इनवर्स होल ट्रांसपोज, ये दोनों सेम हो गए. देन आफ्टर फिफ्थ प्रॉपर्टी, ए बी होल ट्रांसपोज, यानी बी ट्रांसपोज इंटू ए ट्रांसपोज, बी ट्रांसपोज इंटू ए ट्रांसपोज. देन आफ्टर सिक्स प्रॉपर्टी है, एडजॉइंट ऑफ ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू एडजॉइंट ए होल ट्रांसपोज, बोथ आर इक्वल. ओके, दिस इज अ प्रॉपर्टी ऑफ ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स. देन आफ्टर सेवन प्रॉपर्टी है, इफ मैट्रिक्स इज डायगोनल, इफ मैट्रिक्स ए, इफ मैट्रिक्स ए इज डायगोनल मैट्रिक्स, इफ मैट्रिक्स ए इज डायगोनल मैट्रिक्स, देन ए इज इक्वल टू ए ट्रांसपोज, बोथ आर इक्वल. इफ ए इज अ डायगोनल मैट्रिक्स देन टाइप नंबर 8, सिमेट्रिक मैट्रिक्स, सिमेट्री मैट्रिक्स. एंड फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए इज इक्वल टू ए ट्रांसपोज, देन मैट्रिक्स ए इज कॉल्ड, मैट्रिक्स ए इज कॉल्ड सिमेट्रिक मैट्रिक्स. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता दो, ए इज इक्वल टू 1, 2, 5, 3, 3, 4, 4, -1, -1. Then A transpose, यानी फर्स्ट रो इसको फर्स्ट कॉलम में लिखना है 1, 3, 4. देन सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम में 3, 2, -1. देन थर्ड रो उसको लिखना है थर्ड कॉलम में 4, -1, 5. तो देखो सेम एज मैट्रिक्स से आपको मिल जाएगा. Therefore, A is called symmetric matrix. A is called symmetric matrix. उसके बाद और एक example है, A plus A transpose is which matrix? A plus A transpose is which matrix? Then suppose A plus A transpose, इसको मैं suppose करता हूँ matrix B. A plus A transpose is equals to matrix B. अब दोनों side आपको क्या करना है, transpose लेना है. A plus A transpose whole power transpose is equals to B transpose. Then after A transpose plus A transpose whole transpose
is equals to B transpose. A transpose, whole transpose means the matrix A. Then A transpose plus A is equals to B transpose. इसकी जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, B लिख सकता हूँ. तो B is equals to B transpose. Therefore B is equals to A plus A transpose is symmetric matrix. इस सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो यहाँ पे आएगा सिमेट्रिक मैट्रिक्स. ओके, इसका एग्जांपल लिया हमने. देन आफ्टर उसके बाद है टाइप्स नंबर नाइन स्क्यू सिमेट्रिक. स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो उसकी डेफिनेशन है फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स. फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए इज इक्वल टू माइनस ए ट्रांसपोज, देन ए इज कॉल्ड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स. इज इक्वल्स टू स्क्यू सिमेट्री मैट्रिक्स. इसमें एक नोट करके आपको याद रखना है, इन स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, इन स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स डायगोनल एलिमेंट इज ऑलवेज जीरो. डायगोनल एलिमेंट इज ऑलवेज जीरो. तो इसके एग्जाम्पल लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल ए इज इक्वल टू जीरो जीरो. डायगोनल में सभी एलिमेंट जीरो है. यहाँ पे -1 -2 -3 -3. चलो तो इसके बाद आपको निकालना है ए ट्रांसपोज. इसके बाद निकालना है ए ट्रांसपोज, यानी फर्स्ट जो रो है उसको लिखना आपको फर्स्ट कॉलम में. तो यहाँ पे हो जाएगा 0 1, देन -2. देन सेकेंड रो है उसको सेकेंड कॉलम में लिखो -1 0 3. देन थर्ड रो को थर्ड कॉलम में लिखना है, देन 2 -3 0. अब फर्स्ट रो है उसमें से माइनस कॉमन ले लो, सेकेंड रो है उसमें से, यानी सभी जो एलिमेंट है उसमें से माइनस नेगेटिव कॉमन निकाल लेते हैं. तो यहाँ पे सभी की साइन चेंज हो गया, 0 1 -2. यहाँ पे -1 0 3, यहाँ पे 2 -3 0. सभी एलिमेंट है उसकी साइन चेंज हो जाएगी. दिस इज कॉल्ड मैट्रिक्स ए. देयरफॉर -A ट्रांसपोज इज इक्वल्स टू -A. देयरफॉर A is equals to -A transpose. Therefore, A is called skew symmetric matrix. उसके बाद एक example है इसका. देखो A-A transpose is which matrix? A-A transpose is which matrix? तो यहाँ पे C इज इक्वल टू ले लो A-A transpose. C इज इक्वल टू A-A transpose. यहाँ पे C ट्रांसपोज निकालो, A-A transpose whole transpose. यहाँ पे A transpose minus A transpose whole transpose. A transpose whole transpose means मैट्रिक्स A. देन आफ्टर यर कॉमन नेगेटिव माइनस कॉमन ले लो, यानी A-A transpose हो जाएगा. देन A-A transpose की जगह पे क्या लिख सकते हो, C. देन -C, यानी C transpose इज इक्वल्स टू -C. देयरफॉर C इज इक्वल्स टू -C transpose. देयरफॉर इट इज कॉल्ड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स. इट इज कॉल्ड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स. ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स.
trace of matrix. तो ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज टी आर ऑफ ए, ए इज अ मैट्रिक्स. ओके, देन ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स ए. सपोज फॉर एग्जाम्पल, मैं डायरेक्टली एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूँ, अदरवाइज अब थियोरिकल जाना चाहते हो तो भी जा सकते हो. ए इज इक्वल्स टू ए बी सी, हियर ई एफ जी एच एंड डी आई, देन ट्रेस ऑफ ए. ट्रेस ऑफ ए मीन्स जो डायगोनल एलिमेंट है वो सभी एलिमेंट का एडिशन, ए प्लस बी प्लस सी, दिस इज कॉल्ड ट्रेस ऑफ ए. Trace of matrix है. Then after types 11. उसके बाद है 11 नंबर का. उसमें देखते हैं triangular matrix. Triangular matrix. Triangular. तो इसके दो टाइप्स है. दो टाइप्स है, लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स, लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स, देन आफ्टर अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स, लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स, देन अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स. अब लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स में आपको क्या करना है, तो लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स है, इसका मीनिंग होता है फॉर, डेफिनेशन में बताता हूँ, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स. ए ए इज इक्वल्स टू ए आई ए. अब लोअर ट्राइंगुलर यानी नीचे की तरफ ट्राइंगल बनता हो, ओके, तो इसको क्या बोलेंगे, लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स. यानी नीचे की साइड ट्राइंगुलर बनेगा, नीचे की साइड ट्राइंगुलर, जैसे कि यहाँ पे मैं बनाता हूँ 1, 2, 3, 4, 5 और 6, तो यहाँ पे देखो 0, 0, यानी इसमें देखो सेकेंड रो है, थर्ड कॉलम, सॉरी थर्ड रो है, और यहाँ पे फर्स्ट कॉलम सेकेंड कॉलम है, यानी ये एलिमेंट में देखो तो ए टू वन है, तो रो कॉलम से बड़ी है. सिमिलरली यहाँ पे ये एलिमेंट देखो 0, तो ए 3, 1 है, यानी 3 इज मोर देन 1, यानी आपको कंडीशन ऐसी डालनी है ए आई जे इज इक्वल टू 0 व्हेन रो इज ग्रेटर देन कॉलम. इसकी डेफिनेशन हो जाएगी, दिस इज कॉल्ड लोअर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स. देन आफ्टर अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स, इन स्क्वायर मैट्रिक्स A is equals to matrix Aij, where Aij is equals to 0, but I is less than j, any number of row is less than number of column, it is called upper triangular matrix. So for example, upper triangular yani upper ki side aapko triangle milega, A is equals to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is upper triangular matrix. और यहाँ पे गलत हो चुका है, यहाँ पे less than होना चाहिए. Lower triangular यानी नीचे की side triangular बनता हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6. यानी 0, 0, 0. यानी upper the diagonal elements, सभी elements 0 होने चाहिए. तो इसको क्या बोलेंगे, lower triangular matrix. और यहाँ पे अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स में क्या होना चाहिए, नंबर ऑफ रो इज ग्रेटर देन नंबर ऑफ कॉलम, यानी बिलो द डायगोनल ऑल एलिमेंट शुड बी 0. डायगोनल एलिमेंट है उसके सब नीचे के सभी एलिमेंट 0 होने चाहिए, तो इसको बोलेंगे अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स. उसके बाद है 12 नंबर,
ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। तो ये क्या है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स? तो फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए, ए इंटू ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू ए ट्रांसपोज इंटू ए इज इक्वल टू आई, आई मीन्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स, देन ए इज कॉल्ड ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। तो ये डेफिनेशन हुई ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स की। अब देखो ए इंटू ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू क्या है आई, तो हमें पता है ए इंटू ए इनवर्स इज इक्वल टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ए इंटू ए इनवर्स इज इक्वल टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो आइडेंटिटी जहाँ मैट्रिक्स है उसकी जगह पे मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे ए इंटू ए इनवर्स, यहाँ पे ए इंटू ए ट्रांसपोज मैट्रिक्स ए कट, देयरफॉर ए इनवर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ए ट्रांसपोज। यानी मैट्रिक्स ए ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है तो उसका इनवर्स जो है, इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स क्या मिलेगा ए ट्रांसपोज। देन आफ्टर टाइप नंबर 13 यूनिटरी मैट्रिक्स, यूनिटरी मैट्रिक्स। तो ये क्या है यूनिटरी मैट्रिक्स, इसकी भी डेफिनेशन है फोर एनी, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए, फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए ए इंटू ए रेज टू थीटा इज इक्वल टू ए रेज टू थीटा इंटू ए इज इक्वल टू आई, मीन्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स। देन मैट्रिक्स ए इज कॉल्ड, मैट्रिक्स ए इज कॉल्ड यूनिटरी मैट्रिक्स, यूनिटरी मैट्रिक्स। इसका एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल सॉरी इसमें ए इंटू ए रेज टू थीटा तो हमें पता ही है आइडेंटिटी है, तो आइडेंटिटी की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम ए इंटू ए इनवर्स ए इंटू ए रेज टू थीटा इज इक्वल्स टू, आइडेंटिटी की जगह पे मैंने लिखा ए इंटू ए इनवर्स मैट्रिक्स ए कट, देयरफॉर ए इनवर्स इज इक्वल्स टू ए रेज टू थीटा, ए इनवर्स इज इक्वल्स टू ए रेज टू थीटा, वेयर ए रेज टू थीटा, ए रेज टू थीटा क्या है तो ए बार होल ट्रांसपोज, ए बार मीन्स ये हम बोलेंगे इसको कॉन्जुगेट ऑफ ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, ओके अदरवाइज ट्रांसपोज ऑफ कॉन्जुगेट मैट्रिक्स, ट्रांसपोज ऑफ कॉन्जुगेट मैट्रिक्स। अब ये क्या है कॉन्जुगेट मैट्रिक्स क्या है वो हम देखते हैं, कॉन्जुगेट मैट्रिक्स हम देखते हैं पहले। यानी टाइप्स नंबर है 14, टाइप्स नंबर 14 कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट मैट्रिक्स। तो कॉन्जुगेट मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज ए बार, कॉन्जुगेट मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज ए बार। फॉर एग्जाम्पल ए इज इक्वल टू आपके पास 1 प्लस आई माइनस टू आई 3 माइनस फोर प्लस आई, देन ए बार क्या हो जाएगा? तो ये तो आपको पता ही है ए बार यानी आयोटा जो है उसके आगे की साइन आपको चेंज करनी है, कॉन्जुगेट लेना है, यानी 1 माइनस आयोटा 2 आयोटा 3 माइनस फोर माइनस आयोटा, तो ये हो जाएगा कॉन्जुगेट ऑफ मैट्रिक्स, ओके। चलो 15, टाइप नंबर 15 ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स, ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स। तो सी हियर ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स कैन बी डिनोटेड एज
A bar whole transpose, otherwise A transpose whole bar, both are same. Okay, A bar whole transpose, otherwise A transpose whole bar, it is called transpose conjugate matrix. It is also represented as A raised to theta. Okay, suppose for example A is equals to 1 plus I minus 2I, 3 minus 4 plus I. Okay, then first of all find conjugate of matrix. Conjugate of matrix means sign change करनी है iota के आगे की, तो 1 minus iota plus 2 iota, then 3 minus 4 minus iota, then after उसका transpose लेना है, तो इसका transpose हो जाएगा जो first row, इसको first column में लिखना है आपको 1 minus iota 2 iota, then after 3 minus 4 minus iota, इसको हम लिखेंगे a raised to theta, इसको क्या लिखेंगे a raised to theta, तो ये मिल जाएगा आपको ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मैट्रिक्स. चलो 16 नंबर है, 16 नंबर हार्मेशियन मैट्रिक्स. हार्मेशियन मैट्रिक्स ये क्या है? हार्मेशियन मैट्रिक्स, तो फॉर एनी स्क्वायर मैट्रिक्स ए, for any square matrix A, A is equals to A raised to theta, then A is called Hermitian matrix. Hermitian matrix. Then after type number 17, skew Hermitian. Skew Hermitian matrix. So for any square matrix, for any square matrix A, A is equals to minus A raised to theta, then A is called skew Hermitian. Skew Hermitian matrix. Then A is called skew Hermitian matrix. Then after type number 18, idempotent matrix. Idempotent matrix. Then definition of this. For any square matrix A, A square is equal to A, then A is called idempotent matrix. Then after type number 19, involuntary matrix. So for any square matrix, for any square matrix A, A square is equals to I, then A is called involuntary matrix. A square is equals to I, then A is called involuntary matrix. Then after 20 number nilpotent matrix. आपको नाम से ही पता चल जाएगा nilpotent, यानी a raise to m is equals to 0, but a raise to m minus 1 is not equals to 0. Okay, a raise to m matrix A की जो भी पावर है 0, यानी null matrix है,
ओके, तो ए को क्या बोलेंगे, निलपोटेंट मैट्रिक्स। ओके, यहां पे ए को बोलेंगे निलपोटेंट मैट्रिक्स, और एम इज इंडेक्स ऑफ निलपोटेंसी। ओके, एम इज इंडेक्स ऑफ निलपोटेंसी। यहां पे फॉर एग्जांपल लेते हैं, ए इज नॉट इक्वल टू जीरो, फॉर एग्जांपल ए इज नॉट इक्वल टू जीरो, देन ए स्क्वायर इज नॉट इक्वल टू जीरो, then a cube is not equals to 0, then a raised to 4 is equals to 0. तो देखो a raised to 4 मैंने निकाला, वो null matrix है, तो a cube यानी इससे एक छोटी power जो है is not equals to null matrix, okay? तो यानी ये जो उसकी definition है वो बता रही है, तो यहाँ पे index क्या हो जाएगा, index 4, index क्या हो जाएगा 4, okay? This is a इंडेक्स ऑफ निलपोटेंस मैट्रिक्स।